अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज हम करने वाले हैं जी कार रैंप चैलेंज। सबसे पहले हम लेके चलेंगे फॉर्च्यूनर, इसको हम रैंप पे चढ़ाएंगे, देखते हैं कि क्या होता है। तो चलिए चलते हैं। अभी मैं बैठ चुका हूँ और अभी चढ़ने लगा हूँ। फुल स्पीड मैंने बढ़ा दी है इसकी। तो गाइस अभी बिल्कुल इसके सेंटर से ऊपर होंगे जी, और ये आ गई जी बहुत ऊंचा। ओ भाई बहुत ही ऊंचा आ चुकी है जी फॉर्च्यूनर। अभी नीचे गिरेगी तो तब क्या इसका हाल होगा। ओ भाई दरवाजे भी खुल गए और डिग्गी का दरवाज़ा भी पीछे से, और फुल इसकी हालत ख़राब हो चुकी है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट एरिया इंडा वॉर इसको लेकर चलते हैं, देखते हैं कि इसकी हालत क्या होती है नीचे गिर के। तो अभी तो ये आ चुकी है जी रैंप पे और वो सही तरह नहीं चढ़ पाई, स्लिप हो रही थी फुल, और ये आई नीचे, इसका भी वही हाल हुआ है। तो नेक्स्ट देखते हैं जी, हमारा आ गया मोटर बाइक। तो अभी इस पे जाते हैं और देखते हैं कि ये क्या कर पाता है। अभी तक सबसे आगे फॉर्च्यूनर ही है। ओ भाई ये तो सबसे ऊंचा चला गया, बहुत ही ऊंचा गया जी, सारा कुछ नजर आ रहा है। और लेकिन ये आगे नहीं जा सका। ओ गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं हम अगली वीडियो, तब तक के लिए बाय।